ये वाली दो आपको कैसे लग रहे हैं? ऐसा करवा रही हो के नाम 20 रुपए का इंजेक्शन है, सही है ना? 60 रुपए का मिल रहा है, क्या लोगे आप? बोलता है तो भाई बड़े लेवल का होता है, अंकल से कॉन्टेक्ट नंबर लेते हैं, कॉन्टेक्ट करके दे सकते हैं भाई। बड़ा जो साफ सुथरा होता है। अंकल मुझे अपना कॉन्टेक्ट नंबर बताएंगे? 03122766। अभी नेट में डालूँ या फिर मतलब जाते भी डालूँ? 24,000 पर पीस, 24,000। जा बढ़िया, शाम में ले लिया जा। क्या मांग रहे हो?